हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज हम यहाँ पे सीखेंगे टाइपिंग कैसे करते हैं। यहाँ पे मैंने टाइपिंग मास्टर ओपन कर लिया है। ये देखिए, यहाँ पे फिर कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। यहाँ से हम अपना नाम सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे एंटर क्लिक कर देंगे। फिर यहाँ से हम कोर्स सेलेक्ट करेंगे, हमें कौन से कोर्स पे सिलेक्ट करना है। ठीक है, ये रहा। यहाँ से टाइपिंग टेस्ट, यहाँ से ये ले लेंगे। फिर स्टार्ट टेस्ट कर देंगे। यहाँ से हमारा टाइपिंग स्टार्ट हो गई है। 2 मिनट की टाइपिंग होते हैं। यहाँ पे आपको ये सारे पैराग्राफ लिखने होते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग।